ਭੈਣ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਮੀ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਉਸ ਭਰਾ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਟੀਵੀ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸੀ ਜਿਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਭਰਾ ਚੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਖਾ ਪੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸੀ ਹਰ ਸਮੇਂ ਮੰਜੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟਿਆ ਰਹਿੰਦਿਆ ਸੀ ਇਸ ਭੈਣੇ ਜੋ ਬਾਬੂ ਜੀ ਹੈ ਬਾਬੂ ਜੀ ਕੋ ਬੜੇ ਹੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਫੋਨ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੋ ਬਾਬੂ ਜੀ ਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਉਸ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਛੂ ਕੇ ਚੰਗਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਭੈਣ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਉਹ ਭਰਾ ਚੱਲਣਾ ਫਿਰਨਾ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਸ ਭਰਾ ਨੇ ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਇਹ ਭਰਾ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾਰੂ ਪੀਂਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਣ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭੇਸ ਦਾ ਵਚਨ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਵਚਨ ਸੁਣਨ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭੇਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਰੂ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਲਈ ਪ੍ਰਭੇਸ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਕੇ ਈਸ਼ੂ ਦੀ ਆਈ ਗਰੀ ਈਸ਼ੂ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ ਈਸ਼ੂ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ ਰੋਟੀ ਦੇ ਰੂਚ ਪ੍ਰਭੇਸ਼ੂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਆ ਚੁਕਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੇ ਆਗੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬਾਈਬਲ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬਾਈਬਲ ਖੋਲ ਦੋ ਬੱਚਿਓ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਵਚਨ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲੂਕਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਵਿੱਚੋਂ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਵਚਨ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਬਾਈਬਲ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਜਦੋਂ ਵਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰੇ ਕਿਤੋਂ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੋਂ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੰਤ ਲੂਕਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਉਹਦੀ ਪਹਿਲੇ ਬਾਅਦ ਦੀ 5 ਇਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇਖੋ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪੌਣ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਕੇ ਚੰਗਾਈ ਹਾਸਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਹੈਰੋਦੇਸ ਯਹੂਦੀਆ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਹਿਤ ਸੀ ਉਸਦਾ ਸੰਬੰਧ ਅਬੀਆ ਪ੍ਰੋਹਿਤ ਦੇ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰੋਹਿਤਾਂ ਨਾਲ ਸੀ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਕੁਝ ਮਿਲ ਗਿਆ ਉਤੋਂ ਜ਼ਕਰੀਆ ਪੁਰੋਹਿਤ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਵਚਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨਾਮ ਦਾ ਇੱਕ ਪੁਰੋਹਿਤ ਸੀ ਉਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਅਬੀਆ ਪੁਰੋਹਿਤ ਦੇ ਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਮਤਲਬ ਖੁਦਾ ਦਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਾਸਟਰ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪੌਣ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਬੂ ਜੀ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਘਰ ਆਉਣੇ ਕੇ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦਿਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਦਾਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਣੇ ਕੇ ਲਈ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਏ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਹਰ ਜੀ ਉਹ ਤੁਰਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪੌਣ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਦਾਸ ਆ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੋਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ 2-3 ਘਰਾਂ ਹੋਰ ਤੁਰੋ ਕਿਉਂ 2-3 ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨ ਦਾ ਸਮਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲਣਾ ਪਾਸਟਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜੀਵਨ ਧੀਰੇ ਧੀਰੇ ਬਦਲ ਰਹੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਵਚਨ ਸਾਰੇ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜ਼ਕਰੀਆ ਪੁਰੋਹਿਤ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਪੁਰੋਹਿਤ ਸੀ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪੌਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਚੁਗਲੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉਨਾ ਪੈਣਾ ਪ੍ਰਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਲਈ ਵਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਜੀਣਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੀਣਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋ ਪੁਰੋਹਿਤ ਯਾਨੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਯਿਸੂ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ ਯਿਸੂ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦਾ
सो मेरे मां बाप मेरे कले नहीं हरेक का मां बाप कहते जो चर्च खत्म हो गया थोड़ी देर फादर जी के नाल बैठ के तुसी आ जाओ क्यों फादर ने हुणे बेली चढ़ाया है उदे नाल उस शक्ति है बचियो वो शक्ति तुहानू मिलना सानू कहिंदे रहिंदा थोड़ी देर उत्ते बैठ के आ जाओ जां जदों तुसी पगले चर्च पहुँचना है बाहर नहीं तुरना है तू अंदर जाके प्रार्थना करते रहो देखिया नहीं ये साढ़े माँ बाप ने सानू सिखाया थोड़े कम की है तुसी गेट दे अंदर आ गया पता नहीं बच्चे कितने तुरते फिरते रहिंदा है तुसी आपे आके बैठ गया सो वचन दे उत्ते जदों असी चलना नवा साल विच खुदा की बरकत मिलेगी सो भावे ये सेवादार है इसलिए मैं भी कहते रहिंदा कल मैं दसिया बाबू जी ने आखिया बाबू जी तुसी मेनू दस के नहीं गया कोई उदाहरण मैं तुहानू दसिया नहीं तो जदों भी चर्च तो जाना दस के जाता है मेरे कहने का मतलब यही है एक सेवा करन वाले बंदा सेवा करन वाले दे नाल जुड़े रहना हुण जदों बाबू जी ने मैनू दस के जाना मैनू दस मैं आखना आज कितने जाना इस पिंड विच मैं एकदम मन में एक प्रार्थना किया है भावे उच्ची नहीं होना ये प्रभो जिते कितने भी यीशु मसीह पौन विचों बाबू जी जाना है उदे जरिए तू कम कर इनू कहिंदे आपां जो प्रभु दा दासां दा नाल तुसी जुड़े रहना कहिंदा है कोई भी कम तुसी करना है प्रभु दे चर्च यीशु मसीह पौन दे नाल जुड़े रहो अते तुसी प्रार्थना आखदे रहना हालेलुया हालेलुया सो फिर जदों मैं अज मिलिया मैं आके कल कित्थे गया सी पर मैं कहिंदा सोरी मैं कहिंदा जिहड़ी कल बरकत मिलना सी वो सोरी दे करके मिलना नहीं जिहड़ा गुआ जी गया ना जिन्हें जिगर पिया है बाद विच सोरी बोलन दा की लोड़ है बंदा जिगर पिया बंदा मर गया फिर कहिंदा सोरी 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 सो इस तरह सो मैं कुदागर ने और कुछ नहीं है सो वैसे समझाने के लिए मैं तुहानू कहिंदा कोई भी कम करके तुसी मार काके मैनू नहीं बोलना साड़ी आदत है फादर जी शादी करवाया मार काया मैं कहिंदा हो गया ना हुण मार काया हुण की करना मैं सो इस तरह परमेश्वर दे दासां दे नाल तुसी अज दा वचन गिए नवा साल विच कोई भी कम करना है तुसी खुदा दे दासां नाल संबंध रखना वचन कहिंदा है अगे वचन पढ़ो की है अति उसकी पत्नी क्योंकि बाइबल सिखा रहे सारियां गल्लां भावें तुसी रोज पढ़ते हो साढ़े दिमाग विच इन्ना चीज़ां नहीं बैठता है तां भावें तुहानू मैं दसिया जकरिया पुरोहित दूसरी गल जकरिया पुरोहित बड़ी सेवा करता सी इन्नी ईमानदार सी फिर भी वह बुढ़ा हो गया उन्हें कोई बच्चा नहीं सी साढ़े पिंड विच की बोलना तू इन्नी खुदा दा फते तेन हुण तक बच्चा नहीं होया बच्चे की गल नहीं इत्थे इत्थे वजन कहते बच्चा होना ना होना सो उन्हां दीयां गल्लां नहीं खुदा दीयां गल्लां ही है तू दोवें प्यार विच रहना है हालेलुया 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 आगे वचन पढ़ो वचन ध्यान नाल सुनना आज अति उसकी पत्नी अलिसबा पुरोहित हारून दे कुल विचो सी ओहो दोवे परमेश्वर दिया नजरा विच तर्मी अति बड़ी सच्चाई नाल आगे की है हस्बैंड एंड वाइफ भावे बजुर्ग हो गया बुढ़ा हो गया बच्चा नहीं सी फिर भी ओ दोवे प्रभु दी नजरा विच बड़ा विश्वासी ईमानदार फत्ती सी इन कहते ईश्वर फत इन कहते येशु फत सो वचन कहते भावे उन्हें बच्चा नहीं सी हुण तुसी देखो इन्हां दे उम्र 70-80 साल हो गया जेकर साढ़े विच कोई है महीना इतने आ गया बच्चा नहीं मिलेगा फिर की बोलना हुण उत्ते जाण दा की फायदा है तुसी मिनट में प्रभु येशु नूं चढ़ दिंदा है सो वचन कहता है ये 70-80 साल 90 साल तो हस्बैंड एंड वाइफ दिन रात प्रार्थना करते रहिंदा नाल चर्च कदी छोड़दा नहीं फिर भी खुदा ने उन्हूं बांझी रखिया सी हालेलुया हालेलुया उच्ची बोलो सारे हालेलुया हालेलुया इहदा मतलब की है मैं तुहानू एक दस गल दसना बच्चा होण दे करके इत्थे कोई पवित्र जीवन गुजार रहे जिहनूं प्रभु ने बच्चा दिता फिर भी तुसी आप देख लो तुहाडे घर विच किन्नी लड़ाई चल रही सो इस मेरे कहने का मतलब यही है बच्चा होने करके ये ना सोचो तुसी खुश रहिंदा है
भजन कहता है जेकर आपां परमेश्वर नाल जुड़े रहे हाँ तुहाड़ी परेशानी दूर हो जाए। खुदा दे नाल जुड़े रहना जरूरी है। हालेलुया हालेलुया। नाल भजन की कहते दोबारा भजन पढ़ो ये दोवें की सी खुदा दी निगाह विच पवित्र जीवन गुजारन वाला ते ईमानदार सी। हालेलुया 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 हालेलुया। वो दोवें परमेश्वर दी नजरां विच धर्मी अते बड़ी सच्चाई नाल उहदिया सारिया आग्यावां दा पालन करता सी। धर्मी धर्मी दा मतलब की है पता की धर्मी मतलब ईमानदार। तुसी आप देख लो इस एतवार तुसी आ गया अगले एतवार मैनू नहीं पता तुसी आएगा क्योंकि साढ़े विच ईमानदारी नहीं है साढ़े विच ईमानदारी नहीं है। गलती करेगा पर ईमानदारी दा लोड़े वचन कहता है आज सो जो ईमानदार परिवार की है वो हस्बैंड एंड वाइफ बच्चे सारे हर संडे चर्च आए। ईमानदार मतलब खुदा दे नाल ईमानदारी कोई फादरां दा नाल नहीं है परमेश्वर नाल आपां ईमानदारी विच रहना। तुसी ये ना सोचो मैं कल आना सानू नहीं पता कल तुहानू आना जानी सानू नहीं पता कल तुसी इस धरती उत्ते होना जानी। आज जिहड़ा समा है उस समा विच तुसी प्रभु दी हजूरी विच निगाह विच ईमानदार अते अगे की लिखिया पवित्र जीवन गुजारन वाला होना चाहिए। हालेलुया हालेलुया हथुड़ा ही सारे हालेलुया हालेलुया। मैं तुहानू ये वचन इसलिए समझा रहा एक ईसाई पैंट प्रावां किस तरह जीना नवा साल विच। पहली गल खुदा नाल ईमानदारी दूसरी गल उहदी निगाह विच की करना है पवित्र जीवन गुजारन वाला होना चाहिए। ये नहीं शराब पी के रहना है झूठ बोलते रहना है असी खुदा दी सेवा नहीं करना। देखो थोड़े करके मैं कहता कई लोग लेट हो रहे पाप थोड़े उत्ते आना कई लोग मैंने कहते फार जी उदे करके मैं लेट हो गया। मैं कहता जिसने थानू लेट करवाया उदे उत्ते आज पाप दी सजा है। हालेलुया हालेलुया। सो इसलिए हर समा सोचना मेरे करके कोई भी संगत लेट नहीं होना जा मेरे बच्चे दे करके कोई संगत लेट नहीं होना। हालेलुया हालेलुया। मैं जो लुधियाना सी हस्बैंड एंड वाइफ रोज चर्च आ रहा सी मैंने याद है पांच छे साल लगातार क्यों बच्चा नहीं सी जो बच्चा हो गया मैनू मैं आके हूँ अजकल चर्च क्यों नहीं आ रहे फादर जी बच्चा छोटा मैं कहता इदा ना बोलो जो खुदा ने तेन वरदान दिता न उस वरदान तेनू चर्च तो रुकदा नहीं दूसरे हफ्ते भी नहीं आया। मैं कहता बच्चा बच्चे दे करके नहीं आ रहे दुख की गल है महीने तो बाद उदी चल गया वो कदम हो गया महीने तो बाद वो बच्चा मर गया अज तक उन्हें बच्चा नहीं है फिर भी हूँ भी चर्च खा रहे इतवार आ रहे अज उदे नाल मेरी गल हो गई था। मैं कहता सो तुसी कदी बोलना नहीं है मेरे बच्चे दे करके मैं लेट हो रहे मेरे पति दे करके मैं लेट हो रहे मेरे कम दे करके मैं लेट हो रहे ये कम दे करके बोलेगा तेरे हाथ पैर कदम हो जाएगा मंजे ते पे रहेगा। सो इहदा मतलब यही है जिहड़ा वरदान जो शक्ति प्रभु ने मैनू दिता है उहदे उत्ते आपां दोष नहीं लाउणा। हालेलुया हालेलुया। इहदा मतलब की है हर समा खुदा दे नाल ईमानदारी विच रहो तुसी बोलना ये खुदा मैनू माफी दो मेरे करके मैं लेट हो गया बस सुन लिया सारे आज तो कदी बोलना नहीं बच्चे दे करके जा डाडी दे करके मम्मी दे करके मेरे पति दे करके मैं लेट हो गया। अगे वचन की कहता है जो ये दो ये जरा परिवार ईमानदार सी जो परमेश्वर की सेवा करने की वारी वारी सेवा हुंदा सी। हालेलुया हालेलुया। मैं अज इत्थे बोल रहा सी तुसी पांक मास कदम हो गए लंगर कदम हो गए मिनट में ये चकना शुरू करे क्यों दरी दूरी तांजो जड़ा संगत वो भी तुहाड़ी मदद करेगा उदा भी कुछ पुण्य होने दो मतलब जो संगत कुछ सेवा करेगा उदा फल उन्हां नूं मिलना। सो इसलिए वचन में लिखा है परमेश्वर की सेवा वारी वारी हुंदा है। सो इसलिए वचन की कहता है ध्यान नाल वचन सुनो जो इन्होंने पर्ची पाया आज दी सेवा की दी है। हालेलुया हालेलुया। सो पर्ची की दे उत्ते निकल गया
जकरिया पुरोहित परची निकल गया। हालेलुया हालेलुया। जकरिया पुरोहित आ गया चर्च आ गई। ता मैं तुहानु कहंदा कदी कदी आके सेवा करूंगा फल तुहानु मिलना। इदा मतलब तुहानु समझ नहीं लगता है। जदों जकरिया पुरोहित ईमानदारी नाल सेवा कर रहा सी उदी करवाली बाहर प्रार्थना कर रहे। इदा मतलब सोच लो जदों तुहाडा पति खुदा दी सेवा कर रहे, जदों पास्टर सेवा कर रहे, पास्टरानी उदी मिसेस लगातार हाथ मिला के प्रार्थना कर रहे हैं, खुदा जिते किते भी मेरा पति प्रभु तेरी सेवा कर रहे हैं उदे जरिए तू चमत्कार कर, उदे द्वारा हजारों की गिनती संगत नू रूह नू जुड़ाओ। जा शादी नहीं हो गया तुहाडा बच्चा प्रभु की सेवा कर, उत्ते तुसी प्रार्थना है खुदा मेरे बच्चे नू तू इस्तेमाल कर रहे, सेवा के लिए इस्तेमाल कर रहे, मेरे बच्चे द्वारा जो हजारों की गिनती रूह नू तू बचाओ। देखिया नहीं ये होना चाहिए तुहाडी प्रार्थना। हुण साढ़े इलाके तो कोई सेवा करे उदाहरण तौर पर साढ़े पिंड जिस करें सेवा कर रहे पिंड का लोग प्रार्थना करें ये खुदा मेरे पिंड जरा मुंडा है प्रभु की सेवा करे उदे जरिए तू हजारों की गिनती संगत नू तुहाडे वल जुड़ाओ इत्थे तुहानू बरकत बेचियो। हालेलुया हालेलुया। तो वचन ही कहता है बागर कलीसिया दे सारे लोग जकरिया पुरोहित वासे इन्नी उच्ची प्रार्थना शुरू की था। इसका मतलब पता कि तुसी मेरे लिए इतने सेवा करने वाले हरेक दिले सिस्टरां दिले आप लोग हाथ मिला के प्रार्थना करें उदा फल मैनू नहीं मिलना। मिलना किनू है बोलो सारे मिलना किनू है उच्ची बोलो मैनू सानू ना बोलो। हालेलुया हालेलुया। सो जेकर तुसी वचन कहना है जकरिया पुरोहित वास्ते प्रार्थना शुरू किया भजन की कहते जो बुमागर कड़ा होके प्रार्थना करने वाले सुरग खुल गया वचन कहता है। इसका मतलब साढ़े पिंड के लोगों के लिए कदों सुरग खोलना जो तुसी यीशु मसीह पाउन दे लई रोज हर के रोज प्रार्थना शुरू करो। थोड़े घर विचों कोई ना कोई प्रार्थना शुरू करो जड़ा रोजा नहीं रख सकता है आप लोग रोज हाथ मिला के अद्धा कंडा यीशु मसीह पाउन दे लई प्रार्थना शुरू करो। बरकत मैनू नहीं मिलना बरकत तुहाडे उत्ते आउणा। वचन कहिंदा है संगत सारे प्रार्थना कर रहा सी। वचन की लिखिया प्रार्थना करन दा समा बागर जड़ा एलिसबा उन्हां दे विच जड़ा बांझ सी लोग कहिंदा सी वह गर्भवती हो गया। देखिया नहीं किन्ने बड़ा चमत्कार हो गया जड़ा बांझ कहिंदा सी वह गर्भवती हो गई बाहर खड़ा होके प्रार्थना करन दा समा। इहदा मतलब पता कि गर्भवती दी गल नहीं प्रेगनेंसी दी गल नहीं। जेकर तुहानू बरकत दी लोड़ है असी दूसरे दे लई की करना प्रार्थना करना। परमेश्वर दी सेवा करन वालियां दे लई ये नवा साल विच प्रार्थना जारी रखो। इहदा मतलब ही है हालेलुया हालेलुया। हर उच्ची बोलो हालेलुया हालेलुया। सो परमेश्वर दा दासां दे लई की करना तुसी आज तो लेके प्रार्थना राजी रखो लगातार प्रार्थना करो। जदों तुसी 8 बजे लाइव सुनना की बोलना ये खुदा जितने भी लोग लाइव सुन रहे उन्हें सारियां तुसी आज चंगाई दो वचन सुनते ही रहना प्रार्थना करते ही रहना कर में बरकती बरकत आएगी। हालेलुया हालेलुया। अगे वचन में चल गया है जो गिनती का ग्रंथ जो से प्रभु का वचन बनना उदी 16 भाग दी 41 एतो चैप्टर 16 वर्स 41 ऑनवेज। हालेलुया। थोड़ा जा ध्यान रखेगा उदे मतलब तुहानू मिलना शुरू हो जाएगा। हालेलुया। जो गिनती का ग्रंथ उदी 16 भाग दी 41 एतो असी प्रभु का वचन बनना वचन पढ़ो वचन ही है वचन पढ़ो बच्चों। हालेलुया हालेलुया। उच्ची बोलो सारे हालेलुया हालेलुया। तो इसलिए अपा जी की करना है प्रार्थना दे लगन विच रहना है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। असी की करना है प्रार्थना दे लगन विच नवा साल विच मैं तुहानू यही समझा रहा हूं नवा साल विच असी किस तरह बरकत पाना है। हालेलुया हालेलुया। सिर्फ इत्थे आके बैठ के जान दे करके नहीं है क्योंकि अपा की करना आगे बढ़ना है। सिर्फ 3 वारी हालेलुया बोलन दे करके नहीं असी जेकर हालेलुया 3 वारी बोला है
उस अलेलुया दे मुताबिक अपा जीना शुरू करेगा तो बरकत मिलना, नहीं तो तुसी मैनू पता है कई लोग जदों कमर ते दर्द आएगा प्रार्थना करने आएगा, जो घर में कोई लड़ाई हो गया प्रार्थना करने आएगा, मज सू पई है दूध नहीं मिल रही इतने आएगा, नहीं तो साढ़ा कील जरूरत है। मैं कहता तुहानू कुंडी लगा के परमेश्वर रखिया है, कोई ना कोई कुंडी तुहाड़े विच लगा के रखिया तां तुहाड़े घर विचों परेशानी नहीं निकलता। उदाहरण तौर पर मज सू पई दूध मिलना शुरू हो गया, दूसरा दिन वह कट्टा बीमार हो गया आएगा, जब कट्टा ठीक हो गया तीसरा दिन वह बच्चा बीमार हो गया, क्यों? परमेश्वर ने कुंडी लगा के रखिया। खुदा ने पता है मज्झ दूध देना शुरू हो गया, कट्टा भी ठीक है बच्चा भी ठीक है, फिर ये वटना नहीं इतने, ये वचन याद रखना। जदों भी वचन में लिखिया, खास करके प्रभु का एक वचन भी है, मैं की करने के लिए आया, गरीबों को सुसमाचार अते बीमार लोगों को चंगा करने वास्ते आया। हालेलुया हालेलुया। सीधा मतलब की है, जदों तुसी बीमारी हालत विच रहेगा था मेरे चरणों में आना, जो सही सलामत मतलब यही है, तुसी बीमार होवे जा ना होवे खुदा नू कदी छोड़ना नहीं। परमेश्वर कहता है जेकर तुहाड़े विचों प्रभु ने देखा है ये मैनू कदी छोड़ता नहीं तां तुहाड़े विचों पूरी तरह परेशानी खत्म होना, पर अज तक खुदा ने देखा नहीं। हालेलुया हालेलुया। वचन पढ़ो गिनती रा ग्रंथ। अगले दिन सब इसराइली संगत इकट्ठी होके मूसा अति हरून दे विरुद्ध एह कह के बुड़बुड़ाउन लगी। हालेलुया हालेलुया। हुण ध्यान नाल सुनो, जदों मूसा ते हारून दे विरुद्ध इसराइल लोग पुड़पड़ाउन लगा, इहदा मतलब परमेश्वर दासां दे विरुद्ध कदी पुड़पड़ाउणा नहीं। जदों पुड़पड़ाउणा शुरू हो गया पता की हो गया, एक बहुत बड़ी बीमारी फैल गई, उत्थे बीमारी फैल गई, फिर भी इन्होंने पुड़पड़ाना बंद नहीं किया। साढ़े घर की आदत है जदों घर में लड़ाई चल रही फिर भी असं पुड़पड़ा है। सो वचन की कहता है, इसलिए खुदा ने एकदम आके मूसा हारून ने दसिया तू उधर से भाग जाओ, मैं इन्होंने सारे ने जलाने के लिए जा रहे। पर मूसा ते हारून ने दसिया वो की किया, वचन की कहता है उन्हें उन्होंने विचार उन्हें लंबा पाया, कहता है क्यों? मैं उड़ के नहीं जाना, जेकर जलाना मैनू भी जलाओ। इहदा मतलब पता कि परमेश्वर दास ने आ किया, मैं अपने लोगों के नाल ही मरना है। हालेलुया हालेलुया। सो तुसी प्रभु दा नाल इन्नी जुड़े रहना है, कदी छोड़ना नहीं। वचन कहता है ये देख के खुदा ने की कर दिता, पता की किया, परमेश्वर ने एक बीमारी भेजिया, बीमारी दे करके बहुत लोग मरना शुरू हो गया। मूसा नबी ने अगरून आ गया, अगरून इदे विच थोड़ा जा सीखना भी है, मूसा एक आम बंदा सी, अगरून पुरोहित सी, कई कम पुरोहित करना पड़ेगा तां ठीक होना। तुसी कहिंदे ना कदे कदे मैं घर विच बैठ के दुआ करूंगा सब कुछ ठीक हो, यही वचन है। सो कई कम तुसी करना, कई पुरोहित फादर करना, जिहड़ा पाकमा सिस्टर नहीं कर सकता है, जो चीज जिहड़ा फादर जो कर रहे वो सिस्टर नहीं कर सकता है, जड़ा सिस्टर कर रहा है सेवा करने वाले नहीं कर सकता, मतलब जो माँ बाप कर रहे बच्चा नहीं कर सकता, इहदा मतलब यही है। सो इसलिए परमेश्वर दे नाल गल चलते रहिंदा सी मूसा नबी दे नाल, पर मूसा करन दा करके होना नहीं, इसलिए मूसा नबी ने अहरोन जड़ा पुरोहित नूं आखिया तू आग तों कुछ जो आग ले लो अते कुछ ग्रंथरस डालो, इन्हां दे आले दुआले थूम लगाते रहो, क्यों? बीमारी फैल रहे, बच्चा मर रहे, मां बाप मर रहे, सारे आंदी लाश पई रहिंदा है। सो वचन कहिंदा है अहरोन की किया, इन्हां दे आले दुआला तकिया पर भी बंद नहीं किया। साढ़े वर्गा नहीं है, जदों असी तकिया कहिंदा असी चल जाना, थोड़ी देर बैठ के कहिंदा टंड लगे असी चल जाना। सो साड़ी आंत वचन कहिंदा है वह थूम लगाते रहिंदा, जदों परमेश्वर की आवाज आ गई मैं बीमारी नूं वापस लिया। देखो प्रभु की आत्मा की शक्ति आ गई, स्वर्ग खुल गया है, बीमारी खत्म हो गई। नवा साल विच ध्यान नाल सुनना है खुदा दे नाल जुड़े रहना, दूसरी गल। हालेलुया हालेलुया। पहले कि मैं की दसिया, नवा साल विच साडे परिवार खुदा की निगाह विच होना चाहिए, उदे लई लगातार चर्चा होंदे रहना। दूसरी गल, नवा साल विच अपा हम हर समा प्रभु की सेवा विच लगे रहना है। नवा साल विच सेवा करन वाले अंदर नाल साढ़े बच्चे ने भी कदी कदी भेजना है,
नाल नवा साल विच साढ़े कर विच आउन माला जड़ा सेवा करन माले अंदले सी प्रार्थना भी कर दे रेना। तीसरा हुण आपे हुणे समझाए सी यीशु मसीह पौन दे नाल जुड़े रहना है अते इते लोगां दे लिए तुसी दुआ करना। हालेलुया हालेलुया। हुण दी गल की है परमेश्वर दे आगे अरदास करदे रहना है। परेशानी आगे वचन कहता है जो लोग मरना शुरू हो गया भी मारी फैल रही है ये सोच के खुदा ने छोड़ के अखरोन ते मूसा पा गया नहीं वो उत्ते ही खड़ा रह गया। प्रार्थना करना शुरू कर देता प्रभु की आत्मा की शक्ति उन्होंने उत्ते आ गई। हालेलुया हालेलुया। सारी उच्ची बोलो हालेलुया हालेलुया। सो इसलिए आज प्रभु की शक्ति चंगाई हासिल करने वास्ते प्रार्थना दे लखन विच अपा रिगना जरूरी है ताजो साडे विच आशीष आना। हालेलुया हालेलुया। सो चेलन दे करते हो दे नौ वादी दस ए तो असी पढ़ रहे तुसी देखो इते अननियास जड़ा आम एक बंदा है प्रार्थना कर रहा सी प्रार्थना करके अननियास विच इन्नी शक्ति अभिषेक आ गया। इसलिए खुदा ने अननियास नु किया गया तू जाना है साउल दे सिर ते हाथ रख के प्रार्थना कर। हालेलुया हालेलुया। हुण ध्यान नाल सुना इदा मतलब पता कि तुसी प्रार्थना करते रहो प्रार्थना करते रहो तुहानू शायद तुहाडे परिवार दे बच्चे नू तुहाडे घर वाले नू सुधारने के लिए इस्तेमाल खुदा करेगा खुदा करेगा। मैं इसलिए कहिंदा माता पिता प्रार्थना करो प्रार्थना करो वो परमेश्वर की निगाह विच रहो जो लोड़ दा मुताबिक बच्चे दे सिर ते हाथ रख के प्रार्थना करो तां जो बच्चे विच आशीष आएगी। हालेलुया हालेलुया। वचन कहता है खुदा ने आखिया मेरी जगह विच तू जाना है अते साउल दे सिर ते हाथ रखना। देखिया नहीं खुदा आप नहीं गया चेलन दे कहते उहदी नौ बात दी दस तो दस उन्नी तो असीं पढ़ रहे प्रार्थना करो तुसी बच्चियो आप लोग प्रार्थना करना है प्रार्थना करके तुहाडे विच प्रभु दी आत्मा दी शक्ति आवना चाहिए। हालेलुया हालेलुया। की आवना है आत्मा दी शक्ति। तुसी ये ना सोचो मेरे विच ये चीज नहीं होना मैं कहंदा जिनू परमेश्वर ने बनाया उन्हां सारयां दे उत्ते आत्मा काम करेगा। पहले गल भी हो गया सी अननियास आ गया प्रभु मैं किस तरह जाना है मैं एक आम बंदा है मैं जाएगा वो बंदा मेनू कत्ल करेगा। खुदा ने कहा तू आम बंदा है पर मैं तेनू हुण इस्तेमाल करन वास्ते जा रहा है। समझ लगी तुसी आम जनानी है पर तुहानू खुदा इस्तेमाल करन वास्ते जा रहा है। तुसी आम प्रावा पहना है जो तुहानू खुदा इस्तेमाल करन वास्ते जा रहे तुसी तैयार नहीं है। खुदा कहता मैं तेनू इस्तेमाल करना तू ज्यादा की है कोई एक बोरी आटा उदे करते सुटन का लोड़ नहीं तू जाके उदे सिर ते हाथ रख लो बस गल कदम होगी। कोई आधा कंडा गीत भजन गाने का लोड़ नहीं आधा कंडा जाके कोई बोलन का लोड़ नहीं है तू जाके सिर ते हाथ रखो बोला है। हालेलुया हालेलुया। सो बच्चो ध्यान ना सुनो रोज मैं कहता हाँ तुसी अपने बच्चे दे सिर ते हाथ रख के अरदास शुरू कर थोड़े जरिए प्रभु ने कम करना। तुसी सोचते हैं मेरे विच नहीं है था अननियास ने दसिया मैं किस तरह कर सकता है खुदा ने आख्या मैं ते नहीं इस्तेमाल करने के लिए जा रहे। हालेलुया हालेलुया। यीशु मसीह पौन दे नाल जड़ा कर जेकर जुड़े रहेगा परमेश्वर तुहानू इस्तेमाल करेगा क्योंकि अननियास खुदा दे नाल जुड़े सी। सो ये सुन के अननियास पहुंचिया साउल दे सिर ते हाथ रख गया कोई गीत भजन गाया है नहीं गाया कोई मुंह खोल के कोई प्रार्थना किया नहीं किया हाथ रख के उसी समा वचन की कहता है उदे अखा विचो एक चीज थले डिगया। हालेलुया हालेलुया। सो ये ध्यान नाल सुनना उन्हें कुछ नहीं किया उदी अखा विचो एक चीज थले डिगया जिदे करके उदी निगाह वापस आ गई। हालेलुया हालेलुया। नाल उदे गुस्सा ईर्ष्या लड़ाई करन दी आद सारे थले डिगया बंदा बिल्कुल सुधर गया। तुसी देखिया नहीं तुसी कहंदे मेरा पति इन्नी लड़दा है मैं कहंदा जो ते घर वाला सुते रहने का समा उदे सिर ते हाथ रख लो प्रार्थना करो ये प्रभु जी ये सवेरे इस आदत नाल नहीं तुरना पर साड़ी आदत की है अपा नहीं बदलना ना जनानी कभी बदलता नहीं बोलती ही रहेगा जनानी इधर सिर ते हाथ रख के प्रार्थना करने का पहले सोचना खुदा मेरा जीवन तू बिन के रख लो भावे मेरी घरवाली मेरा पति दस बोलेगा मैं फिर भी थैंक यू धन्यवाद बोलते रहना कहना
मैं धन्यवाद बोलना चाहिए, वो नहीं बोलेगा। सवेरे उठ के उन्हें अचानक कोई चीज देख के पता नहीं किच गुस्सा करना, एक कुदा फादर बेसिल ने दसिया सी रात नु सिरते हाथ रखना, मैं इधर सिरते हाथ रखी की हो गया, कुछ हो गया नहीं, रात नु एक पत्थर चक्के इधर सिरते मारना सी, मैं देखिए नहीं साड़ी आदत, बस अप्पा पगले सुधरना है। हल्लेलुया हल्लेलुया। सुधरना कौन है? मैं पगले सुधरना, हननियास पगले सुधर गया, अते की दे सिरते हाथ रखिया, साबूल दे सिरते हाथ रखिया, साबूल विचो बुरी आदत निकल गई, इदा मतलब मेरा पति सुधर गया, मैं नहीं सुधरिया, मेरी जड़ी चुगली करन दी आदत है, मैनु किन्नी वारी आख्या मेरे पति ने गुआंढी दे घर ना जाओ, जिस दिन वो कम ते जाना उस दिन मैं वटना है गुआंढी दे घर विच, जेकर मैनु आके नहीं जाना तू नहीं जाओ, मैं कल कहिंदा जेकर तुहाडा पति ने आख्या चर्च यीशु मसीह पौन विच नहीं आना तू नहीं आओ, हुक्मान तोड़न के आउन दा नाल तुहानू बरकत नहीं मिलना, तुसी ने प्रार्थना करी खुदा जेकर तू जाए मेरा पति मैनू बोलन दो तू जाओ चर्च, करे हा परमेश्वर कम इदी जगह च तुसी कोई ना कोई बहाना बना के इत्थे आ गया, तुहानू दसिया है कि तू पेके गल ना करो, ना करो उदी सजा तुहाडा पति ने काना है, तुसी नहीं काना, ना करो नहीं जाना मतलब नहीं जाना, इत्ते हे बरकत सुन लिया सारे, नहीं तो असि कहते भार जी मैं इन्नी प्रार्थना करते हैं बाइबल का बिना कितने भी नहीं तुरते हैं, आदत की है इन्नी माड़ी आदत देख भी नहीं सकता है, सो अपा सुधरना है सारे, मैं कहना हसबेंड एंड वाइफ जो सुधरे नवा साल विच प्रभु की आशीष हासिल करने वास्ते अननियास पहले सुधर गया और कोई नहीं, हालेलुया हालेलुया। अननियास ने भी एक गल दसिया मैं क्यों जाना है, वो मैनू कत्ल करेगा, देखिया नहीं मैं क्यों जाना है, खुदा ने दसिया तू टेंशन मत ले लो, जड़ी गल मैं तेनू दसिया तू कर, तू मेरी निगाह विच पवित्र है इसलिए तुसी जाओ उन्होंने सिर ते हाथ रख लो, पर अननियास पवित्र जीवन गुजार माला सी, हालेलुया हालेलुया। सारे उच्ची बोलो हालेलुया हालेलुया। यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी वड़ियाई होवे, यीशु तेरी वड़ियाई होवे। सो रोमन दे किताब दी 8:6 तो असी पढ़न वास्ते जा रहे, इसलिए आज प्रार्थना दे लगन विच रहेगा, साडे विच परमेश्वर दी आत्मा कम करेगा, हालेलुया हालेलुया। यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। सारे कड़े जाइए हालेलुया हालेलुया। हे प्रभु यीशु, हे प्रभु यीशु, आज मेरे उत्ते दया कर, आज मेरे उत्ते दया कर, मेनू आशीष दो, मेनू आशीष दो। सारे हाथ उठाइए हालेलुया हालेलुया। सारे कड़े जाओ असि सारे मिलके एक भजन गाऊंगा, पवित्र आत्मा नाल सानू पढ़ने के लिए जोश नाल इधर उधर नहीं देखना है, अक्का बंद करके हाथ उड़ा के तालियां मचांदे होए पैरों ने हिलाते हुए यीशु तेरी स्तुति होवे, सारे उच्ची बोलो हालेलुया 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 हालेलुया। सारे पूरा विश्वास नाल तालियां मचांदे हुए परमेश्वर की अपा वडियाई करना, हालेलुया हालेलुया। ताली उजा के हालेलुया हालेलुया। ताली उजा के यीशु की वडियाई करो, हाथ उड़ाइए सारे, हाथ उड़ा के पैरों ने हिला के यीशु उची बोलो सारे, उची आवाज़ उतरा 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 रूहे पाप उतरा तेरा।
उच्ची बोलो हालेलुया के यीशु यीशु का नाम से हम तो दूर कर दे यीशु पात्रो है आ मेरे दिल के अंदर सारे खाली हो जाओगे सारे जी बोलो हीलो यीशु का नाम दे सारे बंधन दूर जाने दो पवित्र आत्मा की शक्ति आने दो यीशु शक्ति काल दो हीलो हील हील वो रे ठीके यीशु ही आत्मा खत्म करने दो दुख आत्मा निकल जाने दो सारे पीछे बंधन दूर जाने दो यीशु जीसे हाँ जाइए हालेलुया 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 सारे उच्ची बोले उच्ची बोले हीले हीले ही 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 यीशु भगवान की देन के लिए बोले बोले रुकाओ यीशु का नाम है